जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। होप सो यू ऑल आर डूइंग वेल। अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें और लाइक का बटन भी ठोक दें। जीवन मार्केट की बैक साइड पे मेरे कज़न का स्पोर्ट कम्प्लेक्स है, जूनियर स्पोर्ट कम्प्लेक्स। और आज इवेंट है बॉन फायर का, तो बड़ा शुगर लगना है, आज बड़ा मज़ा आना है। ये हमारे अली भाई हैं। तो कैसे हैं सभी लोग? भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक किया करें और आने वाली वीडियोस का जो है वेट भी किया करें। हमारी बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस वगैरह आती हैं। तो पब्लिक को बता दें क्या इवेंट है। यहाँ पे है बोन फायर, ठीक है, बट आई डोंट नो व्हाट इज बोन फायर। आप इतने बेगैरत हो। बस इतना पता है इसमें तिक्के वगैरह होंगे। तो आज हम उन्होंने सारा ये देख लेना आप कैसा रेनोवेट किया। ये देखें, इधर इधर नजदीक में है थोड़ा सा, ये देखें। आज इनके साथ हम लोगों ने ना पता नहीं क्या से क्या करना है। जोहर टाउन है ना, जोहर टाउन कॉम्प्लेक्स। ये हमारा उधर उसके पास जीवन मार्केट के पास है। तो हम लोग ना जरा थोड़े से ना डर्टी हुए हैं, तो हम लोग आपको ना काम चेक कर लें आप, कितना खूबसूरत रेनोवेट किया न्यू लुक के साथ। ये देख लें आप, इधर एक बॉनफायर होगा, सारे बच्चे बैठेंगे। और यहाँ पर क्या सीन है अली भाई? यहाँ पे यार जब हम लोगों ने ये टिक्का वगैरह तैयार करना है ना, हाँ जी, वहाँ पे इनको बच्चों को बिठा के नचाना है। हाय हाय मज़ा, आज बड़ा मज़ा आना है। और वो देख रहे हैं जो मेन चीज़ है मेरे लिए, ओए ओए स्टेज। एक और बात, वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। हम लोग दरअसल ना हर वीकेंड पे एक ना एक पार्टी और या एक ना एक फंक्शन ज़रूर करते हैं, ऑर्गेनाइज कराते हैं। हाँ, तो आप लोगों ने हमारे साथ साथ मतलब जुड़े रहना है, ताकि आप लोगों को हर हमारी वीडियो टाइम पे पहुंच जाए। और आप लोगों ने हमारा व्लॉग जो है ज़रूर देखना। आपने हमारा ये व्लॉग पूरा देखा और इसको लाइक और सब चैनल को सब्सक्राइब किया तो इंशाल्लाह हम लोग डेली व्लॉगिंग में भी आएंगे। लेकिन एक शर्त है, इस वीडियो को पूरा देखना है, लाइक करना है और अपने दोस्तों को भी शेयर करना है। और खाने पीने का क्या बता यार, अब ज़रा मेन्यू बता दें हमारी ऑडियंस को। मेनू ही नहीं ये पता वैसे तो, फिर भी कोई यार वैसे तिक्का बोटी वगैरह होगी, हाय हाय ऐसी ऐसी चीज़ें, मलाई बोटी वगैरह ऐसी चीज़ें ही होगी। अभी मुझे भी खुद नहीं पता वैसे तो, वैसे खुद मैं दसांगा। बाकी जो सीन्स बनते हैं आपको दिखाएंगे भाई। तो अभी फुल अरेंजमेंट चल रही हैं। इधर दानी भाई ये पाउडर वगैरह कर रहे हैं। थोड़ी सी खूबसूरती के लिए हम कह रहे हैं कि थोड़ा सा चूना लगेगा। हेलो, स्टूडेंट्स वगैरह आने लग गए हैं, पूरा सर्कल होगा और वहाँ पर भी कुछ स्टूडेंट्स आएंगे। बाकी अभी यहाँ पर बॉन फायर होना है, वहाँ पर तिक्के वगैरह का काम स्टार्ट हो गया। मैं ऊपर आया हूँ तो मैंने कहा ऊपर से भी एक व्यू देख लें आप। स्टूडेंट्स आने लग गए हैं और व्यू देखें, क्या बात है। यहाँ से भी देखें, ये सॉन्ग चल रहे हैं, वहाँ सॉन्ग चल रहे हैं। ये देखिए जरा व्यू चेक करें। अगर अभी आप लोग ना ये हमारा जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करें, ना लाइक करें, तो गाइस बहुत बुरी बात है। ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए।
अग ला देनी हर शहर, ठीक है? तुम फॉलो नहीं करते, लाइक नहीं करते। वहाँ पे फुल हल्ला गुल्ला चल रहा है। अली भाई जला देना आज सब कुछ। ओए पीछे हो गए जरा। चलो अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। अब प्रैंक हो गया। प्रैंक हो गया आपके साथ। ओ यार आग पे लगाओ भाई। ओए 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 ओए, क्या बात है अली भाई, क्या बात है। ये देखिए बाइक 3 दफा कोशिश की है अली भाई, अब पता नहीं फिर से पेट्रोल चाहिए। लकड़ी आग ही नहीं पकड़ी तो पेट्रोल निकाल रहे अली भाई। चोरी 2 नंबर चोरी करते हैं पेट्रोल। पेट्रोल चोरी करना पड़ा है। ये तुसी वीडियो नु लाइक ये आप फिर पेट्रोल, यार क्या कर सकते फिर पेट्रोल चोरी करना है। यार बस क्या करें, मजबूरी बन गई है। आग पेट्रोल से चल रही है, लकड़ी को लग नहीं रही। बट यार लाइटिंग बड़ी कमाल हुई है। ये सारा अली भाई का कमाल है। चलो भरो पेट्रोल। 10 एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह से। मुझे प्यार पे मैं लिख गया, मान के दिल का कहा, मैं कहीं का ना रहा। क्या कहूँ मैं दिलवा, जरा सा हंस के जो देखा तूने, मैं तेरा फिसल हो गया। बूम तैयार घर आ चुके हैं। बड़ा मज़ा है, रात को फुल एंजॉय किया है। JSC ने बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज करवाया था। मैं स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स की आपको लोकेशन बता दूँ। ये है जी जीवन।